तो आज की वीडियो में हम जानेंगे टॉप 5 अमेजिंग एनिमल फैक्ट। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 5, इन गैंडों का सींग इन्हीं के बालों से बना होता है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। नंबर 4, एक स्लॉथ को अपना भोजन पचाने में लगभग 2 हफ्तों का समय लगता है जो कि बहुत ज़्यादा है। नंबर 3, आपको ये तो पता ही है कि गाय दूध देती है, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि एक गाय अपने जीवन काल में लगभग 2 लाख गिलास दूध दे सकती है। नंबर 2, एक हाथी एक ऐसा जानवर है जो कभी भी कूद नहीं सकता। नंबर 1, शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से बड़ी होती हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसका दिमाग कितना होगा।